मिस्टर जय सिंह, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने नाम की ऐसी ही रिंगटोन बनवानी है तो अपना नाम कमेंट करें और रिंगटोन को शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और मज़ेदार रिंगटोन्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।